بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم حاضرين بزرگوں دوستوں نوجوان ساتھیوں اور سننے والی عفت ماں مائیوں اور بہنوں ہر قسم کی تعریف اسی رب ذوالجلال والاکرام کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں اس لمحے تک صحت و عافیت کے ساتھ امن و امان کے ساتھ رکھا اور اپنی تمام نعمتیں ہم پر نچھاور کر دیں. ہم کو آنکھ کان ناک دل دماغ صحت کے علاوہ اور زندگی کی تمام سویدھائیں کھانے پینے اور پانی اور آکسیجن وغیرہ کی تمام چیزیں. بزرگوں اور دوستو آج لکھو کارن گنتلا محدود درود و سلام نازل ہو جیو جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر. آپ کا بتایا ہوا راستہ ہی کامیابی کا راستہ ہے. آپ کے چلے ہوئے راستے پر ہی چل کر کے تاریخ میں ہمارے صحابہ تابعین تبع تابعین محدثین ائمہ اکرام کامیاب ہوئے اور وہی کامیابی کا راستہ ہے. اس کے علاوہ اور کوئی کامیابی کی ضمانت نہیں ہے. اس نبی رحمت پر لاکھوں کروڑوں انگنتلا محدود درود و سلام نازل ہو جیو. مختصر 10-15 منٹ کے اندر میں آپ کے سامنے بات رکھوں. آج کا عنوان تھا کہ موجودہ پریشانیوں کا قرآنی علاج. موجودہ پریشانی کیا ہے؟ موجودہ جو پریشانی ہے ابھی میں کچھ دیر پہلے بولنے والا تھا درود پڑھ لینے سے پہلے. دنیا میں سب سے مہنگی ترین چیز انسانی زندگی کو اگر کوئی چیز ہے تو وہ آکسیجن ہے. آکسیجن اللہ نے فری کر دیا. اگر آکسیجن بھی گیس سلنڈر کی طرح یا پھر کوئی اور پیٹرول یا ڈیزل وغیرہ کی طرح بکتی تو پتا ہے دنیا میں کتنے لوگ زندہ رہتے اور کتنے لوگ مر جاتے اور کتنی ضرورت پڑتی ہے آکسیجن کی. آکسیجن ایک بہت بڑی دنیا ہے میڈیکل سائنسز میں.
ऑक्सीजन हमारे खून के अंदर जो लेवल से जाता है वो अगर कम हो गया तो फिर बहुत से प्रॉब्लम्स होते हैं। तो उस ऑक्सीजन को अल्लाह ताला ने फ्री कर दिया और ऐसा सिस्टम रखा कि अंदर से कार्बन डाइऑक्साइड बाहर जाता है और ऑक्सीजन अंदर जाती है और उसको फिल्टर कर देता है हमारा फेफड़ा और फिर बहुत सिस्टम है। तो इसी ये जो कोविड 19 या फिर ये कोरोना वायरस वगैरह की जो बला जो फैलाया गया है, अल्लाह बेहतर जानता है क्या इंसानों का पैदा करता एक बड़ा फितना है या फिर आसमानी वबा है, हम नहीं जानते। मगर उसके अंदर सबसे अहम चीज़ जो है ऑक्सीजन है। ऑक्सीजन और दम घुटने से लोग मरते हैं। तो आज जिस हालात से हम गुजर रहे हैं, मेरा अंदाज़ा है कि इस 100 साल पिछले 100 साल में हमारे मुल्क पर या पूरी दुनिया पर ऐसे हालात कभी नहीं आए होंगे। इस कदर कठिन, इस कदर मुश्किल हालात। और ऐसे देखिए, सैलाब आ जाता है कहीं, कोई इलाका उसमें आ जाता है, एक इलाका। जलजला आ जाता है तो वो एक जिस जगह आ गया वो इलाका तबाह हो जाता है। आंधी तूफान वगैरह आती है, बारिशें होती हैं, तूफान होता है, तो लेकिन ये पूरी दुनिया को घेर लिया हुआ है। कौन सा मुल्क है जिस इस चीज़ से बचा हुआ है, कौन सी जगह है? और साथ ही साथ साहब, ये जो चीज़ है, मैं आपको बता दूं कि 8 मार्च को मैं यहाँ पर आया बेंगलोर से या बाहर से, तो 8 मार्च के अंदर ये नहीं सुना था मैं ये चीज़ें सब। 8 मार्च के बाद में आया तो आहिस्ता आहिस्ता शुरू हुई, फिर उसके बाद में जो जोर पकड़ा तो पूरा रमज़ान मुबारक का महीना हमारा अप्रैल इसके अंदर नज़र हो गया, मई का महीना नज़र हो गया, और सील डाउन, लॉकडाउन, क्वारंटाइन, पता नहीं पॉजिटिव नेगेटिव, ये तमाम जो चीज़ें हैं आपको मैं बताऊँ। ऐसी बीमारी 1918 के अंदर आई थी, अंग्रेज़ों की हुकूमत थी हमारे मुल्क में। उसके मेरे पास डॉक्यूमेंट्स हैं जो बेंगलोर वगैरह के अंदर है, बड़े बड़े शहरों से जो हिदायतें आती थी हुकूमत की तरफ से, वो आज भी मौजूद है उनके सिग्नेचर के साथ। क्या था उस बीमारी का नाम? इन्फ्लुएंजा बोल के था, इन्फ्लुएंजा बोल के था। और उसके अंदर निमोनिया बोल के एक चीज़ मेंशन करते थे, उससे बचने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से तुम ये करो, मतलब ये दवा खाओ, ये इलाज करो, और फलां जगह तुम्हें ये दवा मिलती है, फलां जगह तुम्हें ये इलाज है, ले लो बोल। आज का आलम यह है कि दवा गोली देखने वाले की मेडिकल स्टोर बंद कर रहे हैं। कोई डॉक्टर पेशेंट को पैरासीटामॉल कंटेंट की कुछ दवा दे तो उसका लाइसेंस और उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर, कहता है कि तुम ला के डालो हमारी फैक्ट्री में, हमारे पास डालो, हम चेक करेंगे, पॉजिटिव नेगेटिव देना हमारे पास है, उसके बाद में क्या करना हम सब करेंगे। ये एक बहुत, उसके अलावा देखिए, कोई एक बीमार को कोई मिला तो उसको, उसकी पूरी फैमिली को क्वारंटाइन का मामला है, और ऐसी बहुत सी चीज़ें, नई नई चीज़ का परेशानी बहुत ज़्यादा है। तो इन परेशानियों से बचने के लिए, परेशानियाँ जो कुछ भी हैं, क्या क्या हुआ वो आगे आएगा मैं बताऊँगा, कि इसके अंदर जो है कई एक लोगों की नौकरियाँ चली, मजदूर व तबका जो आता था बाहर से बड़े बड़े शहरों में, वो सब के सब बेकार हो गए, और कई किसानों की जो है चीज़ें तबाह हो गई। ये तमाम जो चीज़ें हैं इसका जिक्र कुरान मजीद में है, सूरा नंबर 2, सूरे बकरा, सूरा नंबर 2 सूरे बकरा, आयत नंबर 153-157, 5 आयतें हैं। तो इन आयतों में अल्लाह ताला क्या बता, ज़रा गौर कीजिए। अल्लाह ताला फरमाता है कि ऐ ईमान वालों, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, इस्तईनू, मदद हासिल करो, अल्लाह से मदद मांगो, बिस्सब्री वस्सलाह, सब्र के साथ और नमाज के साथ। नमाज क्या है? अल्लाह से ताल्लुक जोड़ती, दिन में 5 मरतबा आदमी सही मानों में कॉन्सेंट्रेशन के साथ, बिल्कुल उसके साथ लगाव के साथ, खुशी और खुशू के साथ, यकसुई के साथ गिड़गिड़ा करके दुआ करता है, तो इससे बड़ा कोई जिक्र नहीं है नमाज। नमाज जिसने भी दुनिया में कोई चीज़ पाई है वो नमाज से पाया है, याद रखें। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है, बुखारी शरीफ की सही रिवायत है कि इज़ा हज़बहु अम्रुन बादर इला सलाह, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई मुश्किल पेश आती तो दौड़ करके मस्जिद चले जाते और नमाज पढ़ते और अल्लाह के सामने अपनी बिपता पेश करते और आपका मसला हल हो जाता। यह है इस्लाम का इलाज मुश्किलों में। तो सब्र करो। सब्र किसे कहते हैं? सब्र का मतलब जो चीज़ें उसका वावेला नहीं मचाना, जबान खामोश रहे, शुक्र अदा करो, पॉजिटिव एटीट्यूड हो जाए कि अल्लाह अभी तक तो मैं बेहतर हूँ और मुझे खाने पीने की चीज़ें हैं, घर में चावल है और नाश्ता पानी दोपहर का चाय चल रहा है, शक्कर चल रहा है, दूध नहीं मिल रहा है, कोई बात नहीं, काढ़ा ही बना के पी लेंगे, चलो रमज़ान के अंदर कभी जो है हमको गोश्त नहीं मिला, कोई बात नहीं, दूध नहीं मिला,
काली चाय करके पी लिए सुलेमानी, उसकी पुदीना डाल करके, तो शिकायत शिकवे करने से कोई चीज़ हासिल होती है? आज कितना भी आप चिल्लाए नहीं, पूरे दुनिया ने इसको सिस्टम बनाया और गवर्नमेंट पुलिस आ जाती है सब फौरन आपको। तो ये तमाम जो चीज़ें को आदमी सेहतमंद होना चाहता है तो ऐसी ऐसी बहुत सी चीज़ें हो रही हैं, ये तमाम एक तरह से परेशानी है, बहुत ज़्यादा परेशानी है। ऐसी ऐसी खबरें निकल के आ रही हैं, नहीं मैं जिसको नहीं बता सकता। तो ऐसे में क्या करना है, अल्लाह ताला ने खुद कुरान मजीद में सूरह बकरा की आयत नंबर 153 से फरमाया कि ऐ ईमान वालों, तुम अल्लाह से मदद मांगो सब्र से और नमाज से। और याद रखो अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है, सब्र करो। उसके बाद में ये आयतें जंग वहद के संदर्भ में नाजिल हुई। जंग वहद हुई थी सन 3 हिजरी में, जिसके अंदर 70 से ज़्यादा सहाबा शहीद हुए थे। एक बहुत बड़ी मुसीबत आन पड़ी थी मदीना पर और अहले इस्लाम पर। तो उनको दिलासा देने के लिए फरमाया कि वला तकूनु लिमन युक्तल फी सबीलिल्लाह अमवात, जो लोग शहीद हुए अल्लाह की राह में उनको जो है मुर्दा न कहो, उनकी बरज़खी ज़िंदगी है और उसकी ज़िंदगी के बारे में तुमको नहीं मालूम है, अल्लाह ताला के पास बहुत मुकर्रम और मुअज़्ज़ज़ हैं। वलाकिन ला तशुरून, तुमको नहीं मालूम है उनकी क्या हालत है। उसके बाद वलनबलवन्नकुम बिशय्यिम, यहाँ से गौर कीजिए, फरमाया अल्लाह ताला ये देखिए आम है, आए ईमान वालों याद रखो हम तुमको गाहे बगाहे आजमाते रहेंगे। नबलु बला यबलु के माने आजमाना, टेस्ट करना, इम्तिहान लेना, हम तुम्हारी आजमाइश करते रहेंगे गाहे बगाहे। किस चीज़ से? मिनल खौफ, डर और खौफ से। क्या थोड़ा डरा है आजकल हम लोगों को ये COVID-19 का और ये कोरोना वायरस का? अरे भाई ये बीमारी का डर से ज़्यादा पुलिसों का डर है, और ये जो है डॉक्टरों का डर है, हॉस्पिटल का डर है, क्वारंटाइन का डर है, आइसोलेशन का डर है, पता नहीं कौन पकड़े कब जाता, स्वाब कलेक्ट करता, पॉजिटिव नेगेटिव, यानी एक अजीब डर लगा हुआ है। तो मामला पता है क्या है, वनलबलुअल्लकुम बिशय्यिम मिनल खौफ वल जू, और भूख का, भूख से हम आजमाएंगे। कई एक लोग गुर्बत की वजह से भूख, वल जू वनक्सिम मिनल अमवाल, और तुम्हारे माल कम होते चले जाएंगे। माल क्या, इस मरतबा रमज़ान मुबारक के अंदर है, बहुत से गैर मुस्लिम भी पूरे साल भर की कमाई कर लेते थे रमज़ान की ईद के मौके पर कपड़े वगैरह की और दूसरी खरीदारी, इस मरतबा कोई ख़रीदारी नहीं हुई और उनके साल भर की कमाई बंद हो गई। वनक्सिम मिनल अमवाल वल अनफुस, और जाने चली जाती, कितने लोग मर गए इसके अंदर, रास्ता चलते चलते मर गए, कुछ लोग जो है एक्सीडेंट में मर गए, ट्रेन के नीचे आके मर गए, पुलिस की मारों से मर गए, और पता नहीं कैसे कैसे, और फिर ये बीमारी की वजह से भी मर गए। तो इस तरीक़ा से जाने भी जाते हैं। वनक्सिम मिन अल-अमवाल वल-अन्फुस वस-समरात, और तुम्हारी फसलों के अंदर जो पीके हैं वो भी कम हो जाएंगे, उससे भी हम आजमाएंगे। कभी जो है अकाल पड़ जाता, बारिश नहीं आती, कभी बहुत ज़्यादा बारिश हो जाती है। अभी देखिए महाराष्ट्र वगैरह उबल रहा है पानी से, और भी बहुत से हमारे इलाके जो है गुज़िश्ता मरतबा से ज़्यादा जो है इस मरतबा पानी सैलाब आने की आशंका है, बता रहे हैं फोरकास्ट वाले। तो ये तमाम चीज़ें आजमाइश हैं। ऐसे में अल्लाह ताला फरमाता है व नक्सिम मिन अल-अमवाल वल-अन्फुस वस-समरात व बशिर अस-साबिरीन। देखिए फिर दोबारा आया, कहा कि खुशखबरी सुना दो सब्र करने वालों को, वो बशर स्वाबिरी अल्लदीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजून, जिनको ऐसी मुसीबतें आती हैं तो वो कहें कि भाई ये क्या चीज़ है, पैसा चला गया, जान चली गई, और भूखमरी और फसलें चली गई, ये क्या, एक दिन मैं ही खुद जाने वाला हूँ। इन्ना लिल्लाही, हम अल्लाह ही के लिए हैं, व इन्ना इलैही राजून, और एक दिन अल्लाह की तरफ हम खुद ही जाएंगे। जब हम ही नहीं रहेंगे तो फिर जान है तो जान है, जान ही नहीं रहेगी तो जान ही नहीं। ये एक दिलासा देने के लिए बहुत बेहतरीन आयत है। इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैही राजून का एक बैकग्राउंड देखिए, अक्सर लोग जो है किसी की मैयत हुई या कौन तो भी गुजर गया बोले तो इन्ना लिल्लाह पढ़ते हैं, नहीं। एक मरतबा जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत बीबी आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के साथ थे कि अचानक कोई हवा आ गई, आपका चिराग बुझ गया, चिराग बुझ गया। उस ज़माने में ऐसे सब इलेक्ट्रिसिटी का मामला नहीं था, चिराग दिया लगाते थे, बुझ गया। तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजू। तो बीबी आयशा सिद्दीका ने फरमाया कि अरे प्यारे रसूल, आए मेरे आका, क्या एक चिराग बुझने पर आप इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजून पढ़े? कहा कि तुमने नहीं पढ़ा। इज़ा असाबत हूँ मुसीबत, मेरे मोमिन बंदों को जब कोई भी मुसीबत या कोई भी परेशानी आती है, छोटी हो या बड़ी हो, तो इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ते तो अल्लाह ताला उसका मुदावा कर देता है कि साहब जो है आपकी कोई चवन्नी गिर गई, गंवा गई, या कोई चप्पल टूट गया, या कहीं हल्का सा मार लग गया, या कोई चीज़ हो गई, तो आप इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़िए, इस्लामी तालीमात। तो इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन, तो फिर फरमाया सर्टिफिकेट दी ऐसे लोगों को जो इन मुसीबतों में, जो बताया वो मुसीबतें आएँ तो उसमें इन्ना लिल्लाह कह करके
उलाइक अलैहिम सलावातुम मिन रब्बिहिम व रहमा, ये वो लोग हैं जो इन मुसीबतों में सब्र करते हैं और अल्लाह से जुड़े रहते हैं, नमाज से और सब्र से मदद मांगते हैं और अपने आप को आत्मसमर्पित करते हैं अल्लाह ताला को, तो उन पर अल्लाह की रहमतें नाजिल होती रहती हैं, अल्लाह की रहमतें नाजिल होती हैं। यकीन मानिए हम और आप इस वक्त जो है बहुत बड़ी अल्लाह की रहमत में आप देख रहे हैं। मैं इस जुमा आने से पहले एक दुनिया ऐसी चकाचौंध करने वाली दुनिया फिल्म इंडस्ट्रीज के, जिनके पास क्या नहीं था दुनिया के हिसाब से, वो लोग सुसाइड कर ले रहे हैं, खुदकुशी कर ले रहे हैं, और उनको कितना सुकून नहीं है उनको। अरे हमको अल्लाह ताला ने, हमको किसी चीज़ का डर नहीं है। अल्लाह ताला हमारे हाथ पैर आँख दिल दिमाग कलीजा गुर्दा किडनी सब सही रखा है। घर में गए तो कुछ चावल दाल तो मिल जाती है, चाखने के लिए कुछ एक दो भजा वगैरह या पपड़ वगैरह भी मिल जाते हैं। शुक्र अदा कीजिए इस पर, कई एक लोगों को ये सब है लेकिन सुकून नहीं है उनको। अल्लाह ताला हमको सुकून की नेमत अता किया है। उलाइक अलैहिम सलावातुम मिन रब्बिहिम व रहमा, ये वो लोग हैं इनके ऊपर अल्लाह की तरफ से रहमतें नाजिल होती रहती, रहमतें नाजिल होती हैं किन पर, जो सब्र करते हैं और अल्लाह से जुड़ते हैं। वो उलाइक हुमुल मुहतदून, और ऐसे ही लोग सही रास्ते पर हैं, यही लोग जो हैं हिदायत याफ्ता हैं। ये छोड़ करके बेसब्री किए, इधर किए वाविला मचाए ये बचाए, तो वो सही रास्ते पर ना। तो कुरानी इलाज ये है, इन हालात में हमको सब्र करना चाहिए और हर बात अल्लाह ताला के सामने ही बोलनी चाहिए। दुआएँ कब कब कबूल होती हैं मैं बोलूँ आपको, दुआएँ एक तो जुमा के दिन कबूल होती हैं, कब है उसकी तायिन नहीं है, लेकिन आम तौर पर जुमा के दिन सूरह कहफ वगैरह पढ़िए आप, सूरह कहफ जुमा के दिन पाबंदी से पढ़िए जुमा के दिन, उसके बाद में असर के बाद और दो अजान और इकामत के दरमियान जो दुआ की जाती है इंशाल्लाह कबूल होती है। सजदे के अंदर सर रख के बोले तो नमाज के अंदर जो सजदा है वो नहीं, वो हो करके नमाज होने के बाद में फिर आप सजदे में सर रख करके एक्स्ट्रा एक ख़ास दुआ के लिए सजदे में सर रख करके दुआ करें। अत्तहियात पढ़ने के बाद में सलाम फेरने से पहले आप जो दुआ करेंगे वहाँ दुआ कबूल होती है। और सुबह में मतलब अजान फजर की अजान से एक घंटा पहले, आपको तो पता ही है तहज्जुद कहते हैं उसको, उस टाइम पे उठ करके आप एक 8 रकात नमाज पढ़ ले करके दुआ कीजिए। ये कबूलियत की दुआ है, आप करके देखिए इंशाल्लाह दुआ कबूल होगी और बाद में आप अल्लाह से कहे कि अल्लाह यकीनन तेरा वादा सच्चा है और तू है। आज कौन है, सब परेशान है, आज दुनिया की सुपर पावर है जिनको देखते हैं आप ताकतवर है, पैसे वाले हैं, अधिकार, सब चिल्ला रहे हैं, सब कोविड पॉजिटिव आ रहे हैं। वो मालिक है जिसकी तरफ कोई नहीं जा रहा, जो गया वो अल्लाह की रहमत में रहे। बस मुझे यही कहना था और अल्लाह ताला मुझे आपको अपनी रहमत में रखे और सब्र दे, शुक्र दे और अपनी तरफ बुला ले और अल्लाह इस वबा को पूरी दुनिया इंसानियत से नजात दिलाए और इस बला को ख़त्म कर दे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरआन अल मजीद व नफअना व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्र अल हकीम, इन्नहु तआला जवादुम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम व रब्बुल हलीम।